वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम इस्लाम है। आज मेरी टाइपिंग टेस्ट। यस। अच्छा बेटा, आपसे एक क्वेश्चन हमने पूछना है। आप हमें ये बता दें कि कीबोर्ड किसने इन्वेंट किया है? क्रिस्टोफर लैथम जोन्स ने। कब? 1864 नहीं। 1868 में, 1868 में। खैर जी, आप नज़दीक तरीन हैं। खैर शुरू करें जी, स्टार्ट करें आप। शाबाश आफ्ताब इस्लाम, आप बहुत अच्छा जा रहे हो। वेरी गुड गुड आफ्ताब इस्लाम। 100% एक्यूरेंसी नहीं, 94% एक्यूरेंसी। ठीक है जी, आपके स्कोर है जी 67। वेरी गुड, शाबाश बेटा। इस हिसाब से आपके स्कोर 50 से ऊपर हैं, तो आपको 25 में से 25 नंबर पूरे दिए जा रहे हैं। थैंक यू।